11:35 already. Anyways, in last class, we were talking about the maxima and minima of one variable. The necessary and sufficient condition we discussed, the stationary points, point of deflection, we discussed maxima and minima in terms of the values of x, we discussed. Then the maximum and minimum values of the given function corresponding to maxima and minima, we already discussed in last classes. Geometrical interpretation we have already done in the last class of maxima and minima of one variable. And I think three questions we have already done. If I am not wrong, can anybody tell me how many questions we have done of maxima and minima? Sir, three questions. Okay. So three questions we have already done of maxima and minima of one variable, and I hope you all revised that questions. Today we will be discussing some more advanced questions of maxima and minima of one variable. Right? I just want to tell new students, new admitted student, that you just install the Google Classroom app and you will get everything, every material like assignments, solution of assignments, class notes, class recordings there. So you just download or install Google Classroom app. If you want any Google Classroom code or link, you can ask me, I will provide you. Solution of assignment 5 I have uploaded, so you can check it yourself. And guys, these assignments are very important. आप ये मत समझिएगा कि assignments आप submit कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, मुझे पता नहीं चल रहा है. मैं आप लोगों से इस बारे में बात नहीं करता हूँ, लेकिन मुझे सब पता चल रहा है कि किसने assignment submit किया है, किसने नहीं किया है. नए students को मैं already काफी time दे रहा हूँ, तो टाइम के रिगार्डिंग मेरी तरफ से कोई भी आई थिंक रेस्ट्रिक्शंस नहीं होगी आपको. आई एम गिविंग यू सफिशिएंट टाइम. सो इफ आई एम गिविंग यू सफिशिएंट टाइम, देन यू शुड सबमिट बिफोर द टाइम. और मुझे सब पता चल रहा है कि कौन असाइनमेंट सबमिट कर रहा है, किसने नहीं किया है, किसने कब सबमिट किया है, किसका रह गया है, विच वन इज रिमेनिंग. आई नो ईच एंड एवरीथिंग. और मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप जो ऑनलाइन टेस्ट देते हैं, गूगल क्लासरूम से टेस्ट देते हैं, उनके जो मार्क्स होते हैं वो मैं एक्सेल शीट से जनरेट करके मेरे पास पीडीएफ सेव कर रहा हूं, और हर टीचर सेव कर रहा है. राइट? आपके अटेंडेंस तो उसके बेस पे मार्क हो रही है, लेकिन आप जो स्कोर कर रहे हो वो भी मेरे पास सेव है. और जब सेमेस्टर के एंड में इंटरनल असेसमेंट मार्क्स की बारी आएगी, देन आई विल कंसिडर दीज all marks I will consider. So each and every mark of your online test is very very important. Each and every assignment you are submitting is very very important for internal assessment marks. So be serious. If you have any problem regarding the time, just ask me, I will extend the time. There is no problem. I am already giving you sufficient time. Still you have any problem, you can ask me. Right? Okay. And from today onwards, I will take your online test by IMCRP. The IMCRP code of attendance I have already shared in the group. You can check it and take the online test accordingly. You can take the online test up to 4 p.m. today. And the duration of the online test is 15 minutes. There are 4 questions. Right? If you have any trouble, if you are facing any kind of problem, if you have any trouble regarding IMCRP online test, you just contact to Mrinal sir. Mrinal sir. You may contact to Mrinal sir. I repeat, if you are facing any trouble regarding IMCRP test, you just contact to Mrinal sir.
Okay, thank you. So today we will be discussing some more questions of maxima and minima. So give me one second so that I can present my screen. One student, please tell me this screen is visible to everyone. One student. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Thank you. So we have done this first question. This was second question, and this was third question. We have already done. Now, the fourth question. जस्ट अ मिनट, अगर आप लोगों ने रिवाइज किया है तो ज्यादा एफर्ट नहीं लगाने पड़ेंगे मुझे, और अगर आप लोगों ने रिवाइज किया है तो एफर्ट नहीं लगाने पड़ेंगे, रिवाइज नहीं किया है तो मुझे बहुत प्रॉब्लम होने वाली है, नो डाउट. एनीवेज, शो दैट द सेमी वर्टिकल एंगल ऑफ ए कोन, शो दैट द सेमी वर्टिकल एंगल ऑफ ए कोन ऑफ मैक्सिमम वॉल्यूम एंड गिवन स्लैंट हाइट is 10 inverse under root 2. तो सबसे पहले आप क्वेश्चन को समझिए कि क्वेश्चन क्या बोलता है. एक राइट सर्कुलर कोन है, यू कैन सी द राइट सर्कुलर कोन हियर. दिस इज द सर्कुलर पार्ट ऑफ द कोन, दिस इज द हाइट ऑफ द कोन, नो डाउट दिस इज द सेंटर ऑफ द सर्कुलर पार्ट, आर इज द रेडियस ऑफ द सर्कुलर पार्ट, h is the height of the cone and this is slant height, l is the slant height and alpha is the semi vertical angle. Agar sirf vertical angle bolta to ye angle pura ho jata, semi vertical angle bol raha hai to ye aadha ho jayega, this alpha is the semi vertical angle. Hame ye prove karna hai ki is cone ka volume agar maximum ho jaye, if the volume of this cone is maximum, then at alpha is equal to 10 inverse under root 2, the volume will be maximum. So we have to prove that at alpha is equal to 10 inverse under root 2, the volume of the cone will be maximum. Right? The question is clear to everyone, I think. So you can see very easily, volume of the cone is maximum. So we have to take the function which is volume of the cone here. We have to take the function as a volume of the cone here. So let V be the function which is the volume of the cone. Then volume of the cone V is equal to 1 by 3 pi r square h. 1 by 3 pi is constant, r is the radius of the circular part of the cone, and h is the height of the cone. So this is the volume of the cone. Now is triangle ko aap dekhiye, main mention kar deta hu, this is capital A, this is capital B and this is capital C, and this is no doubt 90 degree. Now you just see the triangle ABC, right? अब आपको पता होगा, आपने 12th क्लास में पढ़ा होगा एक कॉन्सेप्ट, पी बी पी अपॉन एच एच बी, सबने पढ़ा होगा. Perpendicular, base, perpendicular, hypotenuse, hypotenuse, base. और याद करने का हमारा तरीका हुआ करता था, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल. Yes? याद है आपको? Yes sir, याद है. Yes sir. Yes. तो आपको याद होगा, for the right angle triangle, if the theta is the angle,
of the right angle triangle, then sine theta will be P upon H, cos theta will be B upon H, tan theta will be P upon B, cot theta will be the reciprocal of tan theta, which is B upon P, sec theta is the reciprocal of the cos theta, which is H upon B, and cosec theta is the reciprocal of the sine theta, that is H upon P. आई थिंक आप सबको याद होगा. इस ट्रायंगल में आप सबसे पहले अगर साइन अल्फा का वैल्यू फाइंड करते हैं, सो व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ साइन अल्फा? साइन अल्फा इज इक्वल टू पी अपॉन एच, पी अपॉन एच, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस. सो परपेंडिकुलर इज आर एंड हाइपोटेनस इज एल. So R upon L, and cos alpha is equal to H upon L, base upon hypotenuse. H upon is L. Yes, base is H and hypotenuse is L. So H upon L. I think this is very clear to everyone. It's not so difficult. So sin alpha is R upon L and cos alpha is H upon L. You just find the value of R from this and you just find the value of H from this. So R will be L sin alpha and H will be L cos alpha. Now put the value of R, which is L sin alpha, in equation 1, and put the value of H, which is L cos alpha, in equation 1. So it will be 1 by 3 pi r का वैल्यू l sin alpha. ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ये क्यूब नहीं है. दिस इज l sin alpha होल स्क्वायर एंड द वैल्यू ऑफ h इज l cos alpha. सो दिस इज l cos alpha. इसे खोल दीजिए तो l sin alpha का होल स्क्वायर, तो यहां से l स्क्वायर आ गया और यहां से l हो गया तो l क्यूब बन गया. So V is equal to 1 by 3 pi L cube sin square alpha cos alpha, given by equation 2. ऐसा हमने क्यों किया? क्योंकि अब ये जो वॉल्यूम है ये पूरी तरह से अल्फा पे डिपेंडेंट हो गया. बिकॉज 1 by 3 pi L cube इज कॉन्स्टेंट, 1 by 3 pi L cube इज कॉन्स्टेंट, सो अल्फा इज द वेरिएबल हियर. So this volume totally depends on alpha here. तो अगर हमें v का differentiation करना होगा तो हम alpha के respect में easily कर सकते हैं. और हमें alpha के respect में क्यों करना है? क्योंकि हमें ये prove करना है कि semi vertical angle alpha is equal to tan inverse under root 2 ये maxima होगा. क्योंकि इसी पर cone का volume maximum हो रहा है. इसका मतलब अल्फा इज इक्वल टू टेन इनवर्स अंडर रूट 2 विल बी द मैक्सिमा. ये हमें प्रूव करना है, इसीलिए हमने इस पूरे एक्सप्रेशन को, इस पूरे फंक्शन को अल्फा के फॉर्म में लिया. नाउ अप्लाई द नेसेसरी कंडीशन फर्स्ट. बिफोर नेसेसरी कंडीशन वी हैव टू डिफरेंशिएट दिस वी विद रेस्पेक्ट टू अल्फा. So differentiate this volume V, which is equation 2, with respect to alpha. So 1 by 3 pi L cube is constant. Sin square alpha and cos alpha ka differentiation product rule se kar lijiye. Cos alpha as it is. Sin square alpha ka differentiation 2 sin alpha cos alpha. So it will be 2 sin alpha cos square alpha. Plus sin square alpha as it is. Cos alpha का differentiation minus sin alpha, so minus sin cube alpha. Now for maxima and minima, the necessary condition is that first order derivative must be zero. So let dv upon d alpha is zero. It means ये तो constant है, ये तो by default zero की तरफ चला जाएगा. It means minus sin cube alpha plus 2 sin alpha cos square alpha is zero. और इस एक्सप्रेशन में से आप साइन अल्फा कॉमन भी ले सकते हो. तो साइन अल्फा कॉमन ब्रैकेट माइनस साइन स्क्वायर अल्फा प्लस 2 कॉस स्क्वायर अल्फा इज इक्वल टू 0.
Rise, just a minute. हाँ क्लास में हूँ, क्लास में हूँ, बोलो अर्जेंट है तो बताओ। ओके भाई, सो साइन अल्फा कॉमन, ब्रैकेट माइनस साइन स्क्वायर अल्फा प्लस टू कॉस स्क्वायर अल्फा इज इक्वल टू जीरो। Now we just evaluate it. वापस दिखा देता हूं मैं आपको, आप देख सकते हैं if sin alpha times of minus sin square alpha plus 2 cos alpha, 2 cos square alpha is 0, it means sin alpha is 0 and second minus sin square alpha plus 2 cos square alpha is 0. I repeat, sin alpha is 0 and minus sin square alpha plus 2 cos square alpha is 0. अब ये जो माइनस साइन स्क्वायर अल्फा प्लस टू कॉस स्क्वायर अल्फा जीरो है ना, इसमें टू कॉस स्क्वायर अल्फा को राइट साइड में ले जाइए, साइन स्क्वायर अल्फा अपॉन कॉस स्क्वायर अल्फा बना लीजिए, तो साइन स्क्वायर अल्फा अपॉन कॉस स्क्वायर अल्फा बन जाएगा टू, तो टेन स्क्वायर अल्फा बन जाएगा टू। इट मीन्स साइन अल्फा इज इक्वल टू जीरो एंड टेन स्क्वायर अल्फा इज इक्वल टू टू, दैट इज टेन अल्फा इज इक्वल टू प्लस माइनस अंडर रूट टू। If sin alpha is 0, then alpha will be 0 because we are taking only principal value which lies in the first quadrant. As we discussed in the last class, we will take only those values which lies in the first quadrant. So alpha is 0 and for this alpha is equal to tan inverse plus minus under root. राइट, अब आपको मैं बताना चाहूंगा एक बात, यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए पहले, एनी डाउट? नो सर। क्लियर? नो सर। नो सर, नो सर। ओके ओके ओके, अब आपको मैं बताना चाहूंगा, वापस मैं पिछले फिगर में लेके जाना चाहूंगा आपको। ये देखिए, दिस सेमी वर्टिकल एंगल इज ऑब्ट्यूज एंगल, इट इज नॉट एक्यूट एंगल, this is obtuse angle, right? So if it is obtuse angle, then tan alpha cannot be minus under root 2. You can see here there are two values of tan alpha, one is plus under root 2 and second is minus under root 2. Since alpha is the obtuse angle, an obtuse angle always lies in the first quadrant, and in first quadrant every trigonometric function has positive value, so tan alpha cannot be negative because alpha is an obtuse angle and it lies in the first quadrant. So tan alpha is not equal to minus under root 2. तो हमारे पास अल्फा की दो वैल्यूज बनेगी, नंबर वन अल्फा इज इक्वल टू जीरो एंड नंबर टू अल्फा इज इक्वल टू टेन इनवर्स प्लस अंडर रूट टू। एनी क्वेश्चन? Will you please repeat this part, sir? Okay. You can see there are two values of tan alpha. Tan alpha is equal to plus under root 2 and minus under root 2. I am saying that tan alpha is equal to minus under root 2 is not possible. Why? Why is not possible? It's very simple. Alpha is an obtuse angle. और ऑप्टिव्स एंगल जो होता है वो डेफिनेटली 0 से 90 डिग्री के बीच में होता है। यस सर। 0 से 90 डिग्री के बीच में होता है, तो इसका मतलब, और आपको पता है 0 से 90 डिग्री के बीच का फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में एवरी ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन इज पॉजिटिव। यस सर। तो टेन अल्फा फिर नेगेटिव कैसे हो सकता है? नॉट पॉसिबल। ओके सर। So there will be two stationary values, alpha is equal to 0 and alpha is equal to tan inverse under root 2. There will be two stationary values, alpha is equal to 0 and alpha is equal to tan inverse under root 2. ठीक है,
अब मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि अगर आपको क्वेश्चन में कुछ प्रूफ करने के लिए दिया हुआ है तो आप सिर्फ उस प्रूफ वाले पार्ट पे ध्यान दीजिए, बाकी किसी और पॉइंट पे ध्यान मत दीजिए। आपको इस क्वेश्चन में ये प्रूफ करना है कि अल्फा इज इक्वल टू 10 इनवर्स अंडर रूट 2 इज मैक्सिमा। तो फिर आप अल्फा इज इक्वल टू 0 को कंप्लीटली इग्नोर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जस्ट इग्नोर अल्फा इज इक्वल टू 0। अल्फा इज इक्वल टू 0 मैक्सिमा है या मिनिमा है इसको चेक करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें क्वेश्चन में ये प्रूफ करना है कि अल्फा इज इक्वल टू 10 इनवर्स अंडर रूट 2 इज मैक्सिमा। तो जस्ट फोकस ऑन दिस। चलिए नाउ जस्ट इवेल्युएट द सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव डी टू वी अपॉन डी अल्फा स्क्वायर। ये सिंपल सा कैलकुलेशन है, आप आराम से कर सकते हैं, ये हमने फाइंड कर लिया। नाउ जस्ट फाइंड द वैल्यू ऑफ डी टू वी अपॉन डी अल्फा स्क्वायर एट 10 इनवर्स अंडर रूट 2, और वी कैन से 10 अल्फा इज इक्वल टू अंडर रूट, राइट। और जैसा कि मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था, वी आर इंटरेस्टेड ओनली इन द साइन ऑफ डी टू वी अपॉन डी अल्फा स्क्वायर। डी टू वी अपॉन डी अल्फा स्क्वायर का वैल्यू क्या आता है इससे हमें मतलब नहीं है, इसका साइन हमें चाहिए कि इसका पॉजिटिव साइन आता है या नेगेटिव साइन आता है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस। सो वी आर इंटरेस्टेड ओनली इन द साइन ऑफ डी टू वी अपॉन डी अल्फा स्क्वायर, नॉट इन द वैल्यू ऑफ डी टू वी अपॉन डी अल्फा स्क्वायर, करेक्ट। सो डी टू वी अपॉन डी अल्फा स्क्वायर 1/3 पाई एल क्यूब एज इट इज। ये जो एक्सप्रेशन है इसका वैल्यू अगर आप फाइंड करना चाहें तो कर सकते हैं। अल्फा इज इक्वल टू 10 इनवर्स अंडर रूट 2 पर कैसे पुट करेंगे, बड़ा सिंपल सा फंडा है। अल्फा इज इक्वल टू 10 इनवर्स अंडर रूट 2, दैट इज 10 अल्फा इज इक्वल टू अंडर रूट 2। तो फिर साइन अल्फा कॉस अल्फा की वैल्यू क्या होगी, जो हमने पहले इवेल्युएट किए वो होगी, राइट। या इसके बेस पर भी इवेल्युएट कर सकते हैं, सबको आता है ना भाई, 10 अल्फा का वैल्यू है अंडर रूट 2। तो फिर साइन अल्फा का वैल्यू क्या होगा, कॉस अल्फा का वैल्यू क्या होगा, यू कैन इजीली कैलकुलेट हाउ। 10 अल्फा का वैल्यू गिवन है, 10 स्क्वायर अल्फा फाइंड कर सकते हैं, 1 प्लस 10 स्क्वायर अल्फा फाइंड कर सकते हैं। 1 प्लस 10 स्क्वायर अल्फा का मतलब sec स्क्वायर अल्फा हो गया, sec स्क्वायर अल्फा मतलब 1 अपॉन cos स्क्वायर अल्फा हो गया। बस इससे आप cos अल्फा फाइंड कर सकते हैं। सर पाइथागोरस थ्योरम से भी कर सकते हैं ना? यस, पाइथागोरस थ्योरम से भी कर सकते हैं, एब्सोल्युटली करेक्ट। सो इट्स क्वाइट सिंपल, यू ऑलरेडी डन इन द प्रीवियस क्लासेस। cos अल्फा फाइंड हो गया तो sin अल्फा इज इक्वल टू अंडर रूट 1 माइनस cos स्क्वायर अल्फा, से sin अल्फा फाइंड कर सकते हैं। So, you can find sin alpha and cos alpha very easily, right? तो आपको ये values मिल जाएगी, यानी डी टू वी अपॉन डी अल्फा स्क्वायर का वैल्यू 10 अल्फा इज इक्वल टू अंडर रूट 2 पर, या फिर अल्फा इज इक्वल टू 10 इनवर्स अंडर रूट 2 पर नेगेटिव क्वांटिटी आएगा। So d2 v upon d alpha square will be negative at alpha is equal to 10 inverse under root 2. It means alpha is equal to 10 inverse under root 2 is maxima. Hence proof. Any question? Sir, please. Then cos q alpha will be 1/3 root 3 na? cos अल्फा का वैल्यू आप फाइंड कर सकते हैं बेटा। cos अल्फा यहां पे 1/√3 है तो cos q अल्फा 1/√3 3 होगा। आपका cos अल्फा का वैल्यू क्या आया है? 1/√3 है। 1/√3 है ना, तो इसका मतलब बेटा यहां ये कैलकुलेशन मिस्टेक हो सकती है, चेक कर लेता हूं मैं, डोंट वरी, आई जस्ट चेक इट। इसीलिए मैं कहता हूं पेन पेपर साथ में लिया कीजिए आप लोग, देखिए अगर मैं इसका डिफरेंशिएशन करूंगा तो एक बार और करूंगा तो 2 साइन अल्फा एज इट इज, कॉस अल्फा का 2 कॉस अल्फा इंटू साइन अल्फा, एंड कॉस स्क्वायर अल्फा एज इट इज, तो साइन अल्फा का कॉस क्यूब अल्फा,
बेटा कॉस क्यूब अल्फा बनेगा यहाँ तो ठीक है, टू कॉस क्यूब अल्फा, कॉस अल्फा का वैल्यू एक बार फाइंड कर लेते हैं। आप एक बार पेन पेपर उठाइए, फाइंड कीजिए, मैं भी फाइंड कर लेता हूँ। वन प्लस टेन स्क्वायर अल्फा इज इक्वल टू वन प्लस टू डेट इज थ्री, तो ये sec स्क्वायर अल्फा हो गया थ्री, तो sec अल्फा हो गया अंडर रूट थ्री। यस cos अल्फा इज इक्वल टू वन अपॉन अंडर रूट थ्री, एब्सोल्यूटली करेक्ट। सो इट विल बी, ये थोड़ा सा गलत हो गया, ये हो जाएगा थ्री रेज टू द पावर, दिस इज थ्री रेज टू द पावर वन बाई टू, वन बाई टू, थ्री इंटू वन बाई टू दैट इज थ्री बाई टू। यस कैलकुलेशन मिस्टेक जब आप खुद करेंगे तो आपको कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं होगी। इज इट ओके नाउ? यस सर। यस एक्चुअली द कैलकुलेशन इज नॉट इम्पॉर्टेंट, आई अर्लियर टोल्ड यू द वैल्यू ऑफ द डी टू वी अपॉन डी अल्फा स्क्वायर इज नॉट इम्पॉर्टेंट, द इम्पॉर्टेंट इज दैट द साइन, राइट? सो सिंस डी टू वी अपॉन डी अल्फा स्क्वायर इज नेगेटिव एट टेन अल्फा इज इक्वल टू अंडर रूट टू, और अल्फा इज इक्वल टू टेन इनवर्स अंडर रूट टू, so alpha is equal to tan inverse under root 2 will be the maxima. Hence this. Any other doubt anybody before proceed to next question, please ask. Any question anybody? No, sir. Okay. So we move to next question. This is again very, very important question. Show that the height of the cylinder of maximum volume inscribed in a sphere of radius r is 2r upon under root. It's a very, very good question. I repeat the question. Show that the height of the cylinder of maximum volume. So, yahan underline kar raha hu main. Cylinder of maximum volume. Yani, aapko kya karna hai? Jo cylinder ka volume hai, usko maximum karne ke hisab se kaam karna hai. Matlab ye hai ki aapka jo main function hoga, वो वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर होगा। द मेन फंक्शन ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर, ओके? एंड दिस सिलेंडर इंस्क्राइब्ड इन ए स्फीयर ऑफ रेडियस आर, ये जो सिलेंडर है ये आर रेडियस के स्फीयर के अंदर है। दिस सिलेंडर इज इंस्क्राइब्ड इन ए स्फीयर ऑफ रेडियस आर। आपको प्रूव करना है कि इस सिलेंडर का जो हाइट होगा मैक्सिमम वॉल्यूम के लिए वो 2r अपॉन अंडर रूट 3 होगा। द हाइट ऑफ द सिलेंडर फॉर मैक्सिमम वॉल्यूम ऑफ द गिवन सिलेंडर विल बी 2r अपॉन अंडर रूट 3। मतलब यह है कि मेन फंक्शन जो होगा वो सिलेंडर का वॉल्यूम होगा, और हमें प्रूफ करना है एच यानी हाइट ऑफ द सिलेंडर है वो मैक्सिमा है। हाइट ऑफ द सिलेंडर जो है वो मैक्सिमा है, और प्रूफ करना है कि वो मैक्सिमा है 2r अपॉन अंडर रूट 3, क्योंकि इस हाइट पर ही सिलेंडर का वॉल्यूम मैक्सिमम हो रहा है, तो डेफिनेटली ये मैक्सिमा है। सो वी हैव टू प्रूव दैट द हाइट ऑफ द सिलेंडर will be maxima and the value of this maxima will be 2r upon under root 3. Question किसी को नहीं समझ में आया तो बताइए, फिर आगे बढ़ते हैं। Any doubt in the question? Sir, एक बार repeat कीजिए। What? One? Sir, will you please repeat once? यस यस एक काम करते हैं, पहले इसका फिगर देखते हैं फिर मैं रिपीट कर देता हूं।
देखिए आप बाकी किसी चीज को मत देखना, मैं जो पॉइंट कर रहा हूं उसी को देखना। ये सिलेंडर है और ये इस स्फीयर के अंदर है। दिस इज द स्फीयर और ये अंदर इसके सिलेंडर है। ये जो स्फीयर है इसका रेडियस आर है, आप देख सकते हो आर रेडियस का स्फीयर है जो कि ऑलरेडी गिवन है, राइट। ये सिलेंडर इसके अंदर है, सिलेंडर का जो हाइट है वो एच है। सिलेंडर के सर्कुलर पार्ट का रेडियस क्या है? ये सिलेंडर का सर्कुलर पार्ट है, देखिए दिस इज द सर्कुलर पार्ट ऑफ द सिलेंडर। और सर्कुलर पार्ट है तो नो डाउट उसका रेडियस भी होगा, तो सर्कुलर पार्ट का रेडियस है एक्स, क्योंकि देखिए ये एक्स है तो डेफिनेटली ये भी एक्स होगा पैरेलल। ये हम एज्यूम कर रहे हैं, वी आर एज्यूमिंग, ये देखिए लेट एक्स बी द रेडियस ऑफ द इंस्क्राइब्ड सिलेंडर एंड एच बी द हाइट। तो हम एज्यूम कर रहे हैं कि ये सिलेंडर जो स्फीयर के अंदर है उसका हाइट एच है और उसका रेडियस एक्स है और इस स्फीयर का रेडियस आर ऑलरेडी गिवन है क्वेश्चन। अब क्वेश्चन ये है कि अगर इस सिलेंडर के वॉल्यूम को मैक्सिमाइज कर दिया जाए तो वो h इज इक्वल टू 2r अपॉन अंडर रूट 3 पर मैक्सिमाइज होगा। द वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर विल बी मैक्सिमाइज एट h इज इक्वल टू 2r अपॉन अंडर रूट 3। दैट इज इन अदर वर्ड्स वी कैन से द मैक्सिमा ऑफ द फंक्शन विल बी 2r अपॉन अंडर रूट 3 विच इज हाइट एंड द फंक्शन विल बी द वॉल्यूम of the given cylinder because we have to maximize the volume of the given cylinder. Now this is clear to everyone? The question is clear to everyone? Yes sir. Okay. So sabse pehle function lijiye, function kya hoga? Volume. Let the volume of the cylinder is pi r square h. R yahan pe cylinder ka jo radius hai wo x hai, तो मैंने ले लिया पाई एक्स स्क्वायर एच। अब ध्यान रखना आपको जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में जो कैलकुलेशन का बेस था वो था अल्फा, क्योंकि हमें अल्फा प्रूफ करना था टेन इनवर्स अंडर रूट टू मैक्सिमा है। यहां पे एच को प्रूफ करना है कि ये मैक्सिमा है, तो आपका जो कैलकुलेशन होगा वो एच पे बेस्ड होगा। लास्ट वाले क्वेश्चन में कैलकुलेशन अल्फा पे बेस्ड था क्योंकि हमें अल्फा टेन इनवर्स अंडर रूट टू मैक्सिमा प्रूफ करना था। इस क्वेश्चन में हमें h इज इक्वल टू 2r अपॉन अंडर रूट 3 मैक्सिमा प्रूव करना है, तो हमारा कैलकुलेशन h पे बेस्ड है, ध्यान रखो। दैट्स व्हाई इन द लास्ट क्वेश्चन वी डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू अल्फा एंड इन दिस क्वेश्चन वी विल डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू h। ओके, सो वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर इज पाई x स्क्वायर h, so pi h is constant। x का वैल्यू आप पाइथागोरस थ्योरम से फाइंड कर सकते हैं, यू कैन फाइंड इट वेरी इजीली। देखिए ये 90 डिग्री है, आप देख सकते हैं, ये कोई भी एंगल आप थीटा एज्यूम कर लीजिए। दिस इज x, दिस इज r, ये यहां से लेके यहां तक पूरा h है, तो ये जो लाइन, ये जो लेंथ हो गई वो h by 2 हो गई। This length is h by 2. So, for example, just a minute. This point is A. This point is A. Okay, no problem. This is point A, this is point B, and this is O. Now see this right angle triangle and apply the Pythagoras theorem and get the value of x. So x square will be r square minus h by 2 whole square. So x square will be r square minus h square by 4. So you can see very easily
we just put the value of x square here, r square minus h square by 4. Okay. अब आप इसका डिफरेंशिएशन फंक्शन v का डिफरेंशिएशन एक बार h के रिस्पेक्ट में कर दीजिए, dv अपॉन dh. ये dv अपॉन dh आपको फाइंड हो गया. ध्यान रखना यू आर डिफरेंशिएटिंग विथ रेस्पेक्ट टू h. ध्यान रखना यू आर डिफरेंशिएटिंग विथ रेस्पेक्ट टू h. सो एज्यूम r एज ए कॉन्स्टेंट विच इज ऑलरेडी गिवन इन द क्वेश्चन विच इज द रेडियस ऑफ द स्फीयर. आपको h के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करना है तो h वेरिएबल है यहाँ पे और r जो है स्फीयर का रेडियस वो कांस्टेंट है यहाँ पे, तो आप आराम से डिफरेंशिएशन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है. सो दिस विल बी द dv अपॉन dh, राइट. थोड़ा सा इलेबोरेट किया मतलब थोड़ा सा सॉल्व किया, आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं. सो dv अपॉन dh विल बी h टाइम्स r स्क्वायर माइनस 3 अपॉन 4 h स्क्वायर गिवन बाय इक्वेशन. सो इट विल बी पाई. सर पाई कहाँ है? सर द एच विल बी पाई. ये काफी मिसप्रिंट है, सॉरी सॉरी, आई एम सॉरी, दिस इज पाई. यस ठीक है, बड़े बड़े क्लासेस में छोटी छोटी बातें चलती रहती है. ओके सो दिस इज पाई डीवी अपॉन डीएच. एनी क्वेश्चन इन दिस स्लाइड? मैं इसको फिर चेंज करूंगा. ओके, मैक्सिमा एंड मिनिमा नो डाउट dv अपॉन dh इज जीरो, तो dv अपॉन dh पाई तो कांस्टेंट है वो जीरो की तरफ शिफ्ट हो गया, अंदर है r स्क्वायर माइनस 3 अपॉन 4 h स्क्वायर इज जीरो. तो इसको सॉल्व किया तो हमें मिल गया h इज इक्वल टू 2r अपॉन अंडर रूट. दिस इज माय स्टेशनरी पॉइंट, नो डाउट. This will be maxima. This will be minima. Sorry. This may be maxima. This may be minima. This may be neither maxima nor minima or saddle point. Filal, this is stationary point. Check करते हैं ये क्या है. हमें प्रूफ करना है कि ये maxima होना चाहिए. Let's check. Now just find d2v upon dh2. ये जो dv अपॉन dh है इसका एक बार और डिफरेंशिएशन कर दीजिए h के रिस्पेक्ट में. h के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करेंगे तो r का डिफरेंशिएशन तो जीरो हो जाएगा बिकॉज r इज कांस्टेंट, और इसका डिफरेंशिएशन कर दीजिए पाई बाहर है तो आपको मिल गया. सो यू कैन सी वेरी इजीली दैट d2v अपॉन dh2 इज द नेगेटिव क्वांटिटी. यू कैन सी वेरी इजीली व्हाट इट मींस. इट क्लियरली मींस since d2v upon dh2 is negative at h is equal to 2r upon under root 3, therefore h is equal to 2r upon under root 3 is maxima, or in other words we can say at h is equal to 2r upon under root 3 the volume of the cylinder will be maxima. Any question please ask me. Any question, please ask me. H is equal to 2R upon under root 3 will be maxima because at H is equal to 2R upon under root 3, the volume of the cylinder which is inscribed in a sphere of radius R will be maxima. This is it in maxima and minima. I covered all the variety of the questions, all the level of the questions, simple questions, some advanced questions, some these type of figure based questions I've taken. Now you just practice yourself. I will give you the assignment of maxima and minima. You just practice yourself. You just do the assignment which I will be given to you. And you just do according to yourself by taking any PDF of any book, and if you have any doubt then you can ask.
In this question, please ask me if you have any doubt. Any question, please? Please unmute yourself. अगर किसी को कोई डाउट है तो अनम्यूट कीजिए और डायरेक्टली पूछिए मुझसे. आई विल एक्सप्लेन. सो आई थिंक यू अंडरस्टूड द मैक्सिमा एंड मिनिमा ऑफ वन वेरिएबल. एंड इन नेक्स्ट क्लास वी विल स्टार्ट द पार्शियल डिफरेंशिएशन. And that partial differentiation is very, very, very interesting. So you will definitely love it. Till then, take care, all of you. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, guys. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you. Take care. Take care.